अलग तरीके से भी जानती हूँ जो मैं आपको बता सकती हूँ तो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग भी रहेगा कि उदयनबाजी का व्यक्ति मन क्या है वो मैं अच्छे से बता सकती हूँ जैसे मुझे चित्र लेखा मालूम माला मानना तुम्हारा तो मेहनत करता है ना कर

साल के शादी के बाद बोल सकती है कि हाँ मैं फैन हूँ तो हाँ मैं भी बोल सकती हूँ औरतों का सम्मान औरतों का आदर और कैसे बढ़ावा देना जो मैंने उनसे उन सीखा देखा है और इतनी खुशी से और इतना बड़े दिल से कि कभी उन्होंने किसे महसूस नहीं करा सा कभी मैं वाले कि माला, की माला या की करते या करते कि स्वतः करते बहुत खुले दिल से बड़े दिल से वो उनका व्यक्ति मनता है और जो उनको अच्छे से जानता है कि टी ती वी मध्य मतलब जी तुम्हें बगता है सजन हा न उदयनराजे कुछ थे तो न्यूज में कोई ना कोई पकड़ है तो कई लोगों का होता है ना कि कियपन कर कर न्यूज तो वो उसका एक अलग रूप है उसको बोलते हैं अंग्रेजी में करिश्मा मंत्र मन की एक पर्सनालिटी जो खुद की है उसके वजह से न्यूज़ में वो आते रहते हैं लेकिन बहुत ही सादे यानी खरग सामले मना चे मानूस मतलब कि मैंने बहुत लोग देखे हैं अभी खुद की पति की बढ़ावा बढ़ावा करके मुझे मतलब स्वतंत्र लाज बांटती है पर मन से खराब बोला का हरकत नहीं, कि नहीं। कि जो है वो है अभी मैं झूठ फूट की बातें नहीं कर सकती या जो मुझे मालूम नहीं है वो मैं बात कर नहीं सकती जो मैं जानती हूँ और वो मैं जानती हूँ कि उदयनराजे का चरित्र क्या है इस परिवार में जो उनका जन्म हुआ है

तर तो तुम्ही तुमच्या मुलांना शिकवतात ना तसं आयसाठी पण त्यांना लहानपणीपासून शिकवलं आहे की छत्रपती म्हणजे काय असत छत्र देणेवाला जिसके लिए कोई मतलब कोई नहीं है उसके लिए शिवाजी महाराज जब खड़े हुए थे वैसे वो आपके पंजोबा है तो आपका क्या कर्तव्य बनता है कि जो जिसके लिए कोई नहीं है उसके लिए आप काम करोगे

तुमचे कळत आहे तुमचे कळताले कर असं तेव्हा पूर्णस ग्रंडलेपण होते अभी कोई न्यूज़ पकड़ के 100% उसको पढ़ागा पर खरा सांगते इस अपने आप ये चीज आप समझो ऐसी नहीं है कि वो राजनीति में पावर के लिए निकले हैं जिसके कि भगवान की थोड़ा से मान सम्मान आदर इस परिवार को मिलता ही है ऐसे नहीं है कि सम्मान मिल है नाम नहीं है सब कुछ है सब कुछ होने के बाद फिर क्या करना चाहिए लोगों के लिए काम करना चाहिए और क्या करना चाहिए तो उस सोच और विचार से हमेशा अपने नेता जो सिर्फ कि नाम कमाना है अपना नाम बढ़ाना है उसके लिए अगर पढ़ते हैं तो वो पावर के लिए पढ़ते हैं अगर लोगों के काम के लिए पढ़ते हैं तो उसका आपको तो समझना चाहिए कैसा होना चाहिए नहीं तो पाए फायदे काम कैला कराए कुछ भी नहीं करे तो आराम से